हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर शिवम और आज हमारे पास है मिस्टर शमीर जी। इनकी कंप्लेन थी कि इनको बैक पेन होता है, ये नीचे से लेके ऊपर तक, यहाँ तक। फिर इनको क्या है, इनको हेडेक और माइग्रेन भी बहुत ज़्यादा होता है। सर, कब से हो रहा है आपको हेडेक माइग्रेन? 6 साल। 6 साल से सर को हेडेक और माइग्रेन है। तो अभी हम इनका असेसमेंट करेंगे यहाँ पे। अभी जो हम देख पा रहे हैं इनका L5 जो है, L5 इनका काफ़ी ज़्यादा डिप कर रहा है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डिप कर रहा है, ये काफ़ी ज़्यादा डिप कर रहा है। थोड़ा सा ये ग्रेड 1 लिस्थेसिस लग रहा है मुझे यहाँ पे, ये L4। अभी हम इसको करेक्ट करेंगे आपके सामने ही। ये ग्रेड 1 लिस्थेसिस लग रहा है, ये इनका L4। ये भी थोड़ा सा रोटेशन में है, इसको करेक्ट करेंगे हम। रिलैक्स। और सेक्रम को भी हम करेक्ट करेंगे। घूम जाइए सर मेरे से, घूम जाइए, घूम जाइए इसको। रिलैक्स। ये हमने सेक्रम को करेक्ट किया। इनका L4 को हम सेट करेंगे। रिलैक्स। ओके सर। अब L4 थोड़ा सा रोटेशन में था, इसको हम रोटेशन में करेक्ट करेंगे। इसको ग्रिप करिए सर, रोटेशन में हम करेक्ट करेंगे इसको। रिलैक्स। ओके सर, ठीक है, सीधे हो जाइए। अब हम अगर हेडेक और माइग्रेन की बात करें तो जो हमें क्या देखना होता है कि हेडेक और माइग्रेन कभी कभी हमारे पेट से भी हो सकता है। पेट के अंदर की मसल्स और फेसिया अगर टाइट हों तो उससे भी हेडेक होता है। तो अभी हम सर का जो है एब्डोमेन का, डायफ्राम का और चेस्ट की भी फेसिया रिलीज करके देखते हैं भाई। लंबी सांस खींचो, छोड़ो, रिलैक्स। लंबी सांस, छोड़ो, लंबी सांस। अब हम आते हैं इंटीरियर सुपीरियर एरिया के स्पाइन पे। तो इनका जो राइट साइड है वो थोड़ा सा हायर है कंपेरिजन टू लेफ्ट साइड। बढ़िया, इसको छोड़िए। लंबी सांस खींचो, छोड़ो, रिलैक्स। अब अगर हम इनके शोल्डर की बात करें तो शोल्डर जो है लिटिल बिट टफ है, राइट साइड वाला। तो इसमें बेसिकली हम इनके यूज करेंगे अभी काफ़ी हद तक बेटर है यहाँ पे।
अब हम आते हैं इनके सर्वाइकल स्पाइन पे। सर्वाइकल स्पाइन पे इनके क्या मुझे दिख रहा है, जो इनका C2 है, C2 इनका लेफ्ट साइड शिफ्टेड है, और जो इनका C1 है ये राइट साइड शिफ्टेड है। तो पहले हम C2 को सेट करेंगे। फिर हम C1 को सेट करेंगे अभी, ये ताकि C6 7 C7 D1 ओके। एंकल लेंथ, अगर हम बात करें सर के एंकल लेंथ की, तो जो मैं मीडियम एलुलस से फाइंडिंग कर पा रहा हूँ, जो राइट साइड है शॉर्टर है कंपेयर टू लेफ्ट साइड। तो इसको हमने लेग लेंथ से करेक्ट किया, तो इसको भी करेक्ट कर दिया, ये हो गया हमारा बराबर। ठीक है सर, अब उठ के बताइएगा, बैक पेन हो गया सारा। अभी सर आपको कैसा लग रहा है? अभी आराम है, पहले से बेहतर है। पहले से बेहतर है जी। बाकी जो आपको हेडेक ऐसा कुछ तो नहीं फील हो रहा अभी अभी? तो कुछ नहीं फील हो रहा। बैक पेन में? बैक पेन ठीक है अभी। ठीक है, हाँ ठीक है। ओके, थैंक यू।